नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल आयुर्वेदिक उपचार में। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम सभी जानते हैं कि सूखी खांसी से कैसे निजात पाएंगे आप अपने घर पर। जी हाँ, सूखी खांसी से निजात पाना बहुत ज़रूरी है। बदलते मौसम के साथ ही शरीर में बहुत से बदलाव होते हैं, जिसमें सर्दी खांसी आम होता है और अभी ये खास करके परेशान कर रहा है। खास करके बदलते मौसम के साथ खांसी का होना आम समस्या हो जाती है, जिसको लेकर के काफ़ी परेशानी होती है। बहुत से लोगों को अभी होगी भी, लेकिन अगर हम कुछ घरेलू उपाय अपनाएं तो इससे निजात पा सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे। अदरक और नमक से आपको सूखी खांसी से निजात मिल सकती है। जी हाँ, इसके लिए आप क्या कीजिए, एक अदरक लीजिए और इसमें थोड़ा सा नमक मिलाइए, इसका सेवन कीजिए। ये उपाय आपकी खांसी को ठीक करेगा, साथ ही साथ आपके गले को भी साफ कर देगा। इसके अलावा दूसरा जो प्रयोग कर सकते हैं आप, वो ये है कि मुलेठी ले आइए और मुलेठी की चाय बनाइए, इसका सेवन कीजिए। इससे भी आपको खांसी से राहत मिलेगी। हल्दी वाला दूध, जी हाँ, ये आप सभी तो सुने ही होंगे, बहुत फ़ायदेमंद होता है, शरीर के इम्यून को भी बढ़ाता है, लेकिन रात को सेवन करना चाहिए इसका। हल्दी वाला दूध सूखी खांसी को ठीक करने के लिए बहुत कारगर औषधि है। इसका सेवन बस ध्यान रखिएगा, रात में सोने से पहले कीजिएगा, आपको अनिद्रा की समस्या से भी राहत मिलेगा। गर्म पानी पीने से आपका मेटाबॉलिज्म रेट बढ़ता है। आपने सुना होगा, मेटाबॉलिज्म सही रहेगा तो आपका मोटापा भी कम होता है, मगर इससे भी ज़्यादा ये सूखी खांसी को खत्म करने में असरदार होता है। यानी कि जब आप गर्म पानी का सेवन करते हैं तो सुबह सुबह जो चाय पीते हैं उसे छोड़िए और गर्म पानी पीजिए। दिन में अगर आप 3 बार गर्म पानी पी लेंगे तो आपको खांसी में काफ़ी फर्क नज़र आने लगेगा, वो बहुत जल्दी ठीक होगा। भाप आपको तुरंत और प्रभावी परिणाम दे सकती है। गर्म पानी की भाप एक सरल घरेलू उपाय है जिसे आप किसी भी समय फॉलो कर सकते हैं। ये कोढ़ और खराश से लड़ने में मददगार है। अगर आपको सूखी खांसी बार बार आ रही है और परेशान करके रख दी है तो आपके लिए बेस्ट उपाय है कि आप पानी को गर्म कीजिए, उसकी भाप को लीजिए, सांसों से खींचिए। इसके अलावा गर्म पानी का सेवन कीजिए, आपकी सूखी खांसी से आपको तुरंत राहत मिल जाएगी। ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं, तो ऐसी नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए, हमें बहुत खुशी होती है। फिलहाल आज के इस वीडियो से विदा लेते हैं, जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।